ये रहा फाइनली हम आ गए हैं। कहाँ है से रास्ता? ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा, आ गए हम। ओह, वहाँ करेंगे पार्किंग छाए में, यहाँ धूप आ रही है। भैया दो टिकट दे दो। मैं जीएसटी प्लस है या फिर ये है जीएसटी प्लस? फाइनल प्राइस तो 10 लाख से कर दो। पहले तो नहीं ऐसा छोटा भी करते थे 7 लाख का, बहुत पहले होता था। हाँ वो बहुत पहले जब मैं आया था। अब नहीं है 50 में 7 लाख। हाँ हाँ हाँ, अभी तो 12 लाख होंगे ना। आज दो फ्री है। हाँ तो इंडिया से हो जाएगा कहीं। भैया बैग बैग अभी को ये स्टार्टिंग पॉइंट, यहाँ से हमारी राइड स्टार्ट। टिकट उधर से स्टार्ट हो। किधर से भैया? अच्छा ब्रिज के ऊपर जाए। ओह चलो यार, स्टार्ट तो होगा यहाँ से। चलो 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 चलते हैं अब। यहीं से होगा ना? ब्रिज क्रॉस करके भाई हमें ब्रिज क्रॉस करना पड़ेगा। और ये यहाँ से ब्रिज क्रॉस कीजिए। हाँ भाई वो कंफ्यूज हो गया बंदा। अच्छा ये ऊपर भी नया इन्होंने खोला है बुल राइडिंग का, बट हमें यहाँ नीचे जाना है। ओए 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 ओए, ये रहा देखो यार। हाँ आई थिंक बैठने की जगह पहले अलग था, उनका अलग चेंज हो गया है। चलो अभी बैठेंगे हम और करूँगा मैं भी, ठीक है। वैसे मैंने पहले कर रखा है, पहले थोड़ा सस्ता था, पहले 350 का था, अब थोड़ा महंगा हो गया है। ठीक है महंगाई भी बढ़ रही है तो फिर क्या करें, पेट्रोल भी महंगा हो गया और ये पेट्रोल से चलती है। ठीक है कोई नहीं, मज़ा आएगा। वैसे बहुत अच्छा लगता है भाई। जब मैं पिछली बार आया था ना, मतलब रात में आया था तो थोड़ा वेदर अच्छा था तो इसलिए बहुत मज़ा आया था। अभी थोड़ी सी धूप है तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, थोड़ी धूप है तो थोड़ी गर्मी लग रही है। बाकी मस्त है, आप ज़रूर आओ। मस्ट ट्राई वाली चीज़ है। आपके पास बाइक नहीं है ना, तो कार नहीं है, तो आप यहाँ पे ज़रूर आओ। यहाँ पे आपको कार और बाइक के दोनों मज़े आएंगे। क्योंकि तो लो तो ये बहुत नीचे रहती है ना और कार थोड़ी ऊपर रहती है, बट आपको ना इतना ऐसा फील आएगा ना, क्या बताऊँ, आए है मज़ा आ जाएगा। तो प्लीज़ आओ और एंजॉय करो। तो चलो चलते हैं हम। नहीं पहले नहीं था वैसे ये, मैं पिछली बार आया था। मैं पिछली बार आया था ना तो ये सब नहीं था। एक ही नहीं, ये लगाने वाला। अच्छा एक ही हाथ में लगाना है। चलो भाई एक हाथ में लगा लिया है हमने। चलो यार ये रही हमारी राइड, हम यहाँ बैठेंगे। ओ भाई आगे बैठ जाओ। नहीं ठीक है, तो बैठ जाओ। यहाँ से तो सर आगे बताया। बैठ गए हम। बालों को बंद बना दिया। हेलमेट तो मैं भूल ही गया। हेलमेट तो अच्छा मैं हेलमेट पहनता हूँ, ठीक है क्योंकि यहाँ पे हेलमेट ज़रूरी पहनना है। हेलमेट ज़रूर पहनना है हम लोग। तो हम लोग रेडी हैं यार। ये हाथ में पहनाया था, हमें गर्मी लग रही है इससे, बट कोई नहीं ठीक है। ओहो वैसे मैंने कार तो चलाता ही हूँ, मेरे लिए कुछ इतना वो नहीं है एडवेंचर, बट हाँ आप लोग ज़रूर आना, ज़रूर ट्राई करना इसको, बहुत मज़ा आएगा इसमें।
ये और बहुत ही ईजी है। देखो ये है, ये जो दिख रहा है ना, इससे आपको है ये ब्रेक, और ये दिख रहा है इससे पावर बढ़ानी है, मतलब एक्सेलरेशन देनी है इससे, जिससे होगी ये तेज़। ठीक है। और देखो यार, हमें यहाँ पे ना अगर मंडे टू थर्सडे आते हैं ना तो 2 राउंड एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो अभी हमने 10 राउंड्स है, तो अभी 2 राउंड और एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। तो आपका राइट एक्सीलेटर है, लेफ्ट ब्रेक, कंट्रोल से चलाना है, टकराना नहीं है, ना टायरों में ना आपस में। जब आपका लेफ्ट पूरा हो जाएगा, स्टॉप दिखेगा जहाँ पे, वहाँ पे रहो। फिर आप नहीं चलाएगा, एक्सीलेटर को प्रेस करना है, खोलना है, कंटिन्यू दबा के नहीं रखना है इससे। तो देखा आपने, भैया ने वही बताया जो मैंने आपको बताया। यार आई एम एक्सपर्ट यार, मैं सब पहले बता देता हूँ, डोंट वरी। इसे राइट चलो ये भैया ने किया है, और ये हमारा भी स्टार्ट हो गया। और ये स्टार्ट हो गया, बहुत आवाज़ बहुत आती है गाड़ी से। और ये Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing रोक दूँ? हो गया? आपका है और करना है सर? नहीं ये है। में हो जाएगा। हाँ 350 में 12 हो जाएगा। यार बहुत ये क्या हुआ भैया? बल गिरा है फील की है क्या? हाँ फाइनली हमने कर लिया यार। ओहो तो यार फाइनली हो गई है हमारी रेसिंग पूरी। मज़ा आया, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। तो यार मेरी एडवाइस तो यही है कि आप आओ तो रात को आओ, क्योंकि दोपहर के टाइम पे धूप बहुत होती है और धूप से आपको पता ही है यार, मन नहीं करता कि कुछ भी चीज़ करने का। तो बेस्ट ऑफ लक और मस्ट है आपका आना ज़रूर यहाँ पे। गुड़गांव में है ये लोकेशन, तो पता ही आपको कहाँ पे है। और मेट्रो से मत आना यार, मेट्रो से आओगे ना तो फिर बहुत दूर पड़ जाएगा, क्योंकि हुड्डा सिटी सेंटर ही है और वो बहुत दूर पड़ती है, तो आपको कैब करके आनी पड़ेगी। मतलब आओगे तो आप मेट्रो से आओगे अगर गुड़गांव आ रहे हो दिल्ली से, और उसके बाद मेट्रो कर लेना, आप कैब कर लेना, आपको जो भी पसंद लगे, ऑटो भी कर लेना, जो आपकी मर्ज़ी है यार। हवाई जहाज़ भी कर लेना, मेरा क्या जा रहा है। ओके ठीक है यार, लाइक करना, सब्सक्राइब करना कर देना यार, तुम लोग करते नहीं हो भाई। न्यू हूँ पता है मुझे, बट फिर भी कर लेना, अच्छा लगा हो तो ठीक है। ओके बाय बाय बाय।